नमस्कार दोस्तों। जैसा कि पिछले वाले वीडियो में मैंने आपको एसी के बारे में जो मुझे दिक्कत आई थी वो मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किया था। और इसी तरह की मुझे एक दिक्कत आई थी गाड़ी से ना, एक साउंड, एक अलग तरीके का मतलब साउंड आना चालू हो गया था। ऐसा करके साउंड आ रहा था, हमिंग साउंड उसको बोलते हैं। तो मैं मैकेनिक के पास गया, दिखाया मैंने मैकेनिक को। तो उसने सबसे पहले बोला बेयरिंग का हो सकता है। और ऐसा मेरे साथ में जो ड्राइवर लोग हैं उनको भी मैंने पूछा, तो वो बोले हाँ बेयरिंग वगैरह का ही होगा। तो उसने चेक किया, चारों बेयरिंग को एक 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 करके जैक लगा के और चेक किया। तो किसी भी बेयरिंग से वो नॉइज़ मतलब बिल्कुल भी आ नहीं रहा था, वो साउंड। तो वो बोला कि बेयरिंग का तो ये प्रॉब्लम नहीं है, ये आपका टायर का प्रॉब्लम हो सकता है। आप एक बार टायर के मैकेनिक को, टायर वाले को मतलब दिखा लीजिए। तो मैं चला गया भाई, टायर वाले के पास चला गया। अब टायर वाले ने चेक किया गाड़ी को, चलाया, चला के भी देखा, ट्रायल भी मारा और टायर को भी चेक किया सब तरीके से। और जो अपना अलाइनमेंट वगैरह था वो भी मैंने करा दिया और टायर रोटेशन वगैरह भी करा दिया। तो बोला टायर का भी कोई दिक्कत नहीं है, टायर से एकदम परफेक्ट है। लेकिन उधर से वो नॉइज़ मतलब गया नहीं। तो फिर मैंने कुछ यूट्यूब पे ऐसे वीडियो देखे, तो उसमें कहीं-कहीं पे मतलब किसी-किसी ने ऐसा वीडियो बनाया है कि बेयरिंग का भी अगर होता है, तो कभी-कभी वो ऐसा रहता है कि जैक लगा के पता नहीं चलता है। और वैसे गाड़ी जब रनिंग में जाएगी, तब वो थोड़ा साउंड करना स्टार्ट कर देता है। तो मेरा टायर वगैरह का सब कराने के बाद, लेकिन वो साउंड वैसे के वैसे आ रहा था। मैं फिर से वो जो मैकेनिक के पास पहले गया था उसके पास मैं गया। तो मैं बोला, आपने बोला टायर वाले को दिखा दो, तो मैंने दिखाया टायर वाले को। लेकिन अभी भी साउंड मतलब जैसा था वैसा ही का वैसा अभी भी आ रहा है। तो फिर वो बोला गियर बॉक्स का प्रॉब्लम हो सकता है। तो मैं बोला गियर बॉक्स का? बाप रे! वो गियर बॉक्स खोलना पड़ेगा बोलता है। गियर बॉक्स से हो सकता है आ रहा हो, क्योंकि आपका टायर चेक कर लिया आपने, वायरिंग चेक कर लिया, तो गियर बॉक्स का में फिर हो सकता है कोई वायरिंग वगैरह गया हो। लेकिन दोस्तों उधर अच्छा ये हो गया कि वो मतलब मेरे लिए इतना अर्जेंट नहीं था। अभी साउंड आ रहा है, मैं बोले जाने दो, आने दो, जब तक आएगा आएगा, और जब ज़्यादा कुछ हो जाएगा तो पता चल जाएगा। क्योंकि बेयरिंग का तो नहीं है मेन, क्या बेयरिंग का अगर रहेगा तो वो कुछ टायर वायर निकल गया उसमें दिक्कत आ सकती है। तो वो साउंड बेयरिंग का नहीं है, तो मैं बोला जाने दो, चलने दो गाड़ी को। तो ऐसा ही कुछ दिन मैंने चलने दिया और पहले टायर है ना ख़राब हो चुके थे, पीछे के टायर। तो फिर मैंने क्या किया, 2 टायर लिए और आगे वालों में डला दिया, और आगे वाले थे वो पीछे वाले में मैंने शिफ्ट कर दिए, और गाड़ी एकदम स्मूथ हो गई। तो बच गया मैं गियर बॉक्स खुलाने से, नहीं तो पता चलता कि प्रॉब्लम टायर का था और मुझे खुलाना पड़ता गियर बॉक्स। तो इसीलिए भाई जब भी कोई मैकेनिक के पास हम जाते हैं, तो बहुत बार-बार उसको मतलब कन्फर्म कर लीजिए एक बार, या तो बोल दीजिए कि भाई आप जो भी काम मतलब मेरा कर रहे हैं, इससे मेरा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए। आप ऐसा मत बोलना कि ये इससे नहीं हुआ तो अभी दूसरा खोलना पड़ेगा। या तो आपको अगर समझ रहा है, आपको फ़ॉल्ट समझ में आ गया है कि प्रॉब्लम कहाँ है, तो ही आप करिए। अगर नहीं आया है, आप कन्फर्म नहीं हो उस चीज़ के लिए, तो आप मत करिए। तो इसी तरीके से हम मतलब बच सकते हैं। नहीं तो मैकेनिक को क्या एक पार्ट खोल के अब बोलेगा अभी इसका प्रॉब्लम है, फिर उससे नहीं होगा तो दूसरे का बोलेगा। तो ऐसा रहता है, क्योंकि आजकल अच्छा मैकेनिक मिलना भी थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि जिसको देखो वो मैकेनिक बन के बैठा है, जहाँ कहीं भी आता जाता कुछ है नहीं, कुछ पता भी नहीं चलता है। तो गाड़ी के मामले में हमेशा अच्छा मैकेनिक को देखिए, क्योंकि भाई अगर मैकेनिक अगर अच्छा मिल गया तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं है। वो जैसे ही गाड़ी को चेक करता है और उसको ऐसे तुरंत मतलब समझ में आ जाता है कि प्रॉब्लम कहाँ पे है। अब रही बात ये कि ये जो साउंड है इसको हम लोग पहचाने कैसे कि ये किस चीज़ से आ रहा है। तो इसके लिए जहाँ तक मैंने मतलब नोटिस किया है कि इसको अगर
टायर से साउंड आ रहा होगा ना, तो जब भी हम डांबर के रोड पे जाएँगे, जो एकदम मतलब ऐसा चिकना फ्लैट रोड होगा ना, तो तब ज़्यादा साउंड करेगा, फिन ऐसा करके साउंड करेगा। और टायर के साउंड में ऐसा थोड़ा घर्षण के जैसा आवाज़ नहीं आएगा, तो वो एक अलग तरीके का होता है जो टायर से पता चलता है। लेकिन अगर बेरिंग का रहेगा, तो वो आप डांबर पे जाएँगे या सीमेंटेड पे जाएँगे, कैसे भी रोड पे जाएँगे, तो वो वैसा साउंड आपको आएगा। कच्चे रोड पे जाएँगे एकदम मिट्टी में, तो भी साउंड आएगा। लेकिन अगर टायर का होगा तो मिट्टी वाले रोड पे साउंड नहीं देगा। और अगर बेरिंग का रहता है तो थोड़ा-सा उसमें मतलब क्या है, वो ऐसा जैसे कुछ तो घसड़ लग रही है, इस तरीके का उसमें साउंड रहता है। तो आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब आप कर सकते हैं, वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं, अगर आपकी इच्छा हो तो, ताकि मैं इस चैनल के माध्यम से इसी टॉपिक पे नहीं, बाकी सारे टॉपिक पे वीडियो बनाना चाहता हूँ। धीरे-धीरे प्रयास कर रहा हूँ, प्रैक्टिस कर रहा हूँ। धन्यवाद।